बिलसंडा में पुलिस बनकर बिलेरो पर सवार बदमाशों ने लूटी ग्रामीणों से बाइक। नमस्कार, इस वक्त की बड़ी खबर उत्तर प्रदेश के पीलीभीत से आ रही, जहां पर पीलीभीत में शुक्रवार को तकरीबन रात्रि के 10 बजे बदमाशों ने दिया घटना को अंजाम। बिलसंडा में पुलिस बनकर बिलेरो पर सवार बदमाशों ने ग्रामीण से बाइक लूट ली है। आपको बता दें कि बेटी के घर से वापस आने पर लौट रहा था बाइक सवार ग्रामीण ब्लॉक कार्यालय के समीप रोतापुर मोड़ पर बदमाशों ने दिया घटना को अंजाम। बिलेरो लगाकर रोकी बाइक और खुद को पुलिस वाला बताकर लूट ली बाइक। बदमाश बोले तुझे बाइक चलाना है सिखाऊंगा, थाने पहुंचकर कहकर बाइक लेकर फरार हो गए बदमाश। लूट के शिकार ग्रामीण ने रात में ही थाने पहुंचकर दी सूचना पर पुलिस ने नहीं लिया एक्शन। 3 घंटे तक थाने पर करता रहा इंतजार, लेकिन किसी पुलिसकर्मी ने नहीं की तहरीर। मजबूरन ग्रामीण ने मुख्यमंत्री पोर्टल पर शिकायत दर्ज कराकर की न्याय की गुहार। बिलसंडा के गांव पसगवा का रहने वाला ग्रामीण अमरपाल। आपको बता दें कि सावधान रहें, देर सवेर अपने बच्चों को चलाने के लिए मत दीजिए बाइक। बिलसंडा पॉइंटों पर नहीं मिलती 112, शायद किसी बड़ी घटना का करते इंतजार।